दोस्तों, ऐसी खांसी जो टीचर्स को, लेक्चरर्स को, प्रोफेसर्स को, कथावाचकों को, गायकों को, वक्ताओं को या लंबे-लंबे भाषण देने वाले नेताओं को होती है, यानी जिन लोगों को बोलने का काम ज़्यादा होता है, उनकी खांसी का मुख्य कारण रिपीटेड ओवरयूज़ ऑफ वोकल मसल्स हो सकता है और उनकी खांसी को ठीक करने की होम्योपैथी दवाई का नाम है अर्जेंटम मेटालिकम 30। अर्जेंटम मेटालिकम 30 की 4-4 बूंद दवा या 4-4 गोलियाँ दिन में 3-4 बार लेने से करीब 1 हफ्ते में इस खांसी से पूरी तरह से छुटकारा मिल जाएगा। जय हिंद।